यह जंगल का सबसे अद्भुत दृश्य है। घने पेड़ों के बीच सूरज की किरणें छान कर धरती को चमका रही है। पक्षियों को चहचहाट, नदी की बहती आवाज़ और हवा में ताजगी का एहसास, सब कुछ मंत्रमुग्ध कर देने वाला है। देखिए कैसे एक हिरन पानी पीते हुए चौकन्ना है और पास ही एक शेर अपनी चालाकी से छिपा हुआ है। ये प्रकृति का जादू है, जहाँ हर पल एक नई कहानी गढ़ती है। इस अद्भुत जंगल का यह नज़ारा आपके दिल को छू जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना